ये देखिए कितनी अच्छी गाड़ियाँ श्री खेल रहा है जेसीपी। ये देखिए गाड़ी कैसा चल रहा है, वीडियो में देख सकते हैं श्री कैसा गाड़ी खेल रहा है। ये देखिए कितनी अच्छी गाड़ियाँ। ये देखिए बड़ी गाड़ी और ये ट्रैक्टर, ये देखिए ट्रैक्टर और ये बड़ी गाड़ी। ये देखिए कैसे खेल के दिखा रहा है श्री। ये देखिए ये बड़ी गाड़ी, ट्रक। हाँ अभी इधर एरोप्लेन दिखाओ श्री। एरोप्लेन कुठे? हाँ अब इकडे एरोप्लेन। हाँ ये देखिए एरोप्लेन। ये देखिए बच्चा छोटा कैसे दिखा रहा है। ये देखिए छोटा खेल के। ये देखिए पीछे ट्रैक्टर है, जेसीपी है। देखिए श्री कैसा खेल रहा है। ये देखिए जेसीपी खेल के दिखा रहा है श्री। ये देखिए श्री जेसीपी। देखिए बच्चा कैसे जेसीपी खेल के दिखा रहा है। ये देखिए जेसीपी और ट्रैक्टर खेल के दिखा रहा है हमें श्री। कितने अच्छा, वाव ये कितना अच्छा है जेसीपी। अभी ट्रैक्टर, देखिए ट्रैक्टर और गाड़ियाँ खेल के दिखा रहा है श्री। आप वीडियो में देख सकते हैं कितनी अच्छी गाड़ियाँ है। ये देखिए जेसीपी और ट्रक की रनिंग लगा के दिखा रहा है। ये देखिए सब गाड़ियाँ कितनी अच्छी है। आप देख, वाव ट्रैक्टर कितना अच्छा है। ये देखिए ट्रक कितना अच्छा है। और इधर सब छोटे खिलौने। ये देखिए ये नन्हा सा बच्चा, प्यारा सा खिलौना। ये देखिए वाव प्लेन। ये देखिए ट्रैक्टर, वाव कितना अच्छा है। ये देखिए दीदी और वो खेल रहा है, श्री और सार्थक गाड़ियाँ खेल रहे हैं। तो बने रहिए इसी नए वीडियो की तरह। मिलते हैं अगले नए वीडियो में। ये देखिए दोनों ट्रैक्टर और ये कैसे दोनों खेल रहे हैं। ये देखिए कितनी अच्छी गाड़ियाँ है, आपको दिख रही होगी। वाव ये देखिए, वाव मिलते हैं इसी तरह नए वीडियो में। बने रहिए। ये देखिए ट्रैक्टर और ये चलो तो मिलते हैं नए वीडियो में। तो इसी तरह वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।